ये पंगा पड़ गया इसको। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। क्या कर रहे हो? अच्छा तुम बैठे हुए थे, सॉरी। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। हम आपको एक नई वीडियो में खुशामदीद करते हैं। हाँ जी हाँ, तो दोस्तों आप लोगों के लिए हम नए नए वीडियोस लाते हैं, फ़नी वीडियोस लाते हैं, आप लोगों को हंसाने की कोशिश करते हैं और आप लोगों के साथ हम बैठते हैं। आइए मिलके देखते हैं एक नया फ़नी वीडियोस। आज एक नई कॉमेडी वीडियो है प्रैंक से। उसका मैं आपको टाइटल बता दूं, फनी क्रॉकरी नॉइज प्रैंक ऑन गर्ल्स लाहौरी फील। मैं इसका जो नाम है अपना चैनल का, लाहौरी फील प्रैंक्स, इसका अपना यूट्यूब चैनल है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या आइए मिलके देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्या तरीके ये पंगा पड़ गया इसको। क्रॉकरी मजा आने वाला भाई, जुड़े रहिए हमारे साथ। अरे पंगा पड़ गया भाई। अगर आप ये क्या जब बजे ना बात तने कितनी बार समझा के क्यों कर दे मैं कह रहा तुम रोज खेलना जरा तुम समझाया पागल हो? क्या हुआ? ये क्या किया? प्रैंक हम वहाँ पे देख रहे हैं ना, मेरे साथ प्रैंक कर रहे हो ना? नहीं ये चुप करके, वो उसने बताया था। क्या कर रहे हो? जब आपको आपका ठीक है, ये आपने एकदम अचानक तरार क्यों निकाला है? चलते शहरी को आप डिस्टर्ब कर रहे हो। कौन सा तरार? ये क्या पकड़ा भी क्या कर रहे हो? रुको के बात करो ना। क्या बदतमीजी, ये मच्छर गवर्नमेंट में भी कहो ना, कौन से मच्छर वाले जहाज उड़ा रहा है। उठा लिया, उठा लिया। उल्टा कर दिया। भाग गया मेरा। क्या? मेरा आपका क्या मजाक बनता है? मैंने आपको क्या कहा? ये क्या सवाल मारी है? मैंने कहा आगे सुने हैं? मजाक है क्या? तुमने क्यों ये किया चगल मारी है मेरे साथ? हाँ कौन है तुम? मैंने आपको कौन है तुम? बताओ मुझे कौन है तुम? मैं आपको बताओ मुझे कौन है तुम? मैंने क्यों किया? मैं आपको जानती हो मुझे लगा ना यहाँ पे दोबारा मारा। तुम्हें मसला क्या है? कश्मीर समझे क्या तुम खुद को है? इंसान लगते तो जानवर हो। एक तो चोरी, ऊपर से सीधा चोरी।
कर क्या रहे थे तुम? आप ये कितने पता? तो मच्छर नजर आता मच्छर होगा मच्छर। ये देखो। रुक के मुझसे बात करो। कैसे बंदे को तुम टच कर रहे हो, बदतमीजी कर रहे हो, क्या इतना निकाल रहे हो, कर क्या रहे हो? भाग रघु भाग। वो मेरा सामान क्यों छूटे मस्ती? कर दे। अबे यार इतना जल्दी खत्म हो गई यार, बड़ा मजा आया वैसे। ये जो प्रैंक कर रहा। अच्छा एक बात बताओ, प्रैंक हम वहाँ पे देख रहे हैं, तू मेरे साथ प्रैंक कर रहा है? नहीं मैंने कुछ नहीं क्या किया। हो रहा था पीछे? मैंने कुछ भी नहीं किया। मैं जब वीडियो बनेगी भले ना, उसके बाद दोस्तों से पूछो मैंने जब कुछ हम वीडियो किया। अपलोड करेंगे ना, सारा कुछ नजर आ जाएगा। हाँ मैं भले खुद ही भले देखूंगा भले कि बेशक भी। कर क्या रहे कुछ थे पीछे। दोस्तों से पूछो, व्यूवर्स से पूछो, मैंने नहीं, कुछ नहीं वो तो किया। मुझे बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे कि क्या हो रहा था, लेकिन तुम्हारी असलियत जो है ना, मैं वीडियो में देख के नहीं नहीं तुम्हें ऐसा बताऊंगा। कुछ भी नहीं किया मैंने कुछ भी नहीं किया चलें दोस्तों, दोस्तों, मैंने कुछ भी नहीं किया इसके साथ। फाल- देखो आप लोग देख गवाह हैं, हमारी बातें तो कम झूठे होंगी गवाह नहीं। हैं आप लोग मेरे झूठे? साथ। नहीं मैं मेरी गवाही देंगे ना। तो वो झूठे हो गए। नहीं नहीं वो झूठे नहीं हुए, मैं कह रहा हूँ वो गवाह है। अच्छा इसकी बात करते हैं, किसकी? वीडियो की, अच्छा, जो हमने देखा अभी। तो दोस्तों आपने देखा किस तरह से वो प्रैंक कर रहा था दूसरों को, मतलब क्रॉकरी एक टड़क ऐसे करके। और खास तौर पे जब लड़की जब पानी पी रही थी ना, उसको जब ऐसे किया तो उसने अपना मतलब पानी का जो क्या था, बोतल थी, वो भी उसकी गिर गई थी। पता है, देखा था किस तरह से, मतलब उसको एक आइडिया भी नहीं था कि मेरे पीछे आ कौन रहा है और क्या हो रहा है मेरे साथ। मतलब वो तो एक प्रैंक कर रहा था, लेकिन उसको ऐसे लगा कि शायद मेरे साथ कुछ ऐसा हादसा पेश आ हाँ गया। दोस्तों, तो मुझे वो वाला बहुत अच्छा पार्ट पसंद आया, जो वो था क्या कहते हैं, जो दो लड़के उसको उठा रहे थे। हाँ। वो एक बड़ा फनी था भाई, उसने उठा दिया उसको। बिल्कुल उसने तो जबरदस्त उठाई दिया। किया। हाँ, बिल्कुल किया। हाँ। अच्छा मैं एक और बात मैंने नोट की क्या कि जो देखा जाए अगर लड़कियों के हिसाब से, जैसे वो दूसरी जब लड़की उसको मिली जो फ़ोन पे वो बात कर रही थी, मतलब फ़ोन ऐसे ही कर रही थी, जब उसको मतलब ऐसे प्रैंक करने की कोशिश की ना, दो क्रॉकरी आपस में खटखटाए, तो उस लड़की ने मोबाइल को गिराया नहीं। हाँ। मतलब उसके हाथ से मोबाइल गिरी नहीं। भाई वो इसका तो पैसों मतलब की ये थी ना, वो है कैसे गिराते कि हैं? हाथ में जो कुछ हो वो गिर जाएगा, लेकिन मोबाइल है तो वो गिरेगी नहीं ऐसे। मोबाइल तो नहीं गिरनी चाहिए ना, हाँ, क्योंकि तो ज्यादा क्योंकि पैसों उसमें की तो होती है, वही ज़्यादा कुछ है, जैसे हमारे पास जैसे मोबाइल है, तो अगर हमें कुछ भी हो जाए, लेकिन मोबाइल को हम टच भी नहीं होने देंगे। बिल्कुल ये सही बात कर रहे हैं। अच्छा। और बहुत बहुत फनी था, बहुत फनी था। जी हाँ, और जब बिल्कुल। भाग रहे थे वो वहाँ पे, मैंने भी एक बार कहा भाग रघु, वो बहुत अच्छा सीन था। और दूसरा वो था ना, जो एक बंदे को सलवार कमीज में था, जिसको मार के भाग रहा था और यूं घोड़े की तरह भाग रहा था, ये भी बहुत बड़ा फनी था। बड़ा फनी जो था। उसके साथ बिल्कुल ही मतलब आ, न, जो उसके साथ बिल्कुल वो गले पड़ गया था ना, ये उसकी बात कर रहा है। हाँ। तो चलिए दोस्तों, हमें तो बहुत मज़ा आया वीडियो देखे ना। अगर आपको मज़ा आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक में लाजमी शेयर करें, ताकि आपके दोस्त भी आपके साथ इंजॉय कर सकें। और घंटी के बटन को जरूर दबाएं सब्सक्राइब के और साथ। सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है, हमें बहुत बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें। ये कुछ ज़्यादा थी खबर ही। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हाफ़िज़।